नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर दिनेश शाक्या। नमो योगा यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे वायरल फीवर और उससे बचने के घरेलू उपाय और नुस्खों के बारे में। वायरल बुखार के लिए प्राकृतिक इलाज सुरक्षित और आसानी से उपलब्ध है। जानकारों के अनुसार वायरल बुखार के इलाज के लिए यह कुछ आसान घरेलू उपाय हैं, जैसे धनिया चाय। धनिया के बीज में पाइथोल्यूटियंस होते हैं जो कि शरीर को विटामिन देते हैं और अपनी प्रतिरक्षा प्रणाली को भी बढ़ाते हैं। धनिया में मौजूद एंटीबायोटिक यौगिक वायरल संक्रमण से लड़ने की शक्ति देते हैं। कैसे इसको बनाएं? 1 गिलास पानी में 1 बड़ा चम्मच धनिया के बीज डालकर उबाल लें। इसके बाद इसमें थोड़ा दूध और चीनी मिलाएं। धनिया की चाय बनके तैयार है। इसे पीने से वायरल बुखार में बहुत आराम मिलता है। तुलसी के पत्ते का काढ़ा। वायरल बुखार के लक्षण होने पर प्राकृतिक उपचार के लिए सबसे प्रभावी और प्रायोगिक रूप से इस्तेमाल की जाने वाली औषधि है तुलसी के पत्ते। बैक्टीरियल विरोधी, कीटनाशक, जैविक विरोधी और कवकनाशी गुण तुलसी को वायरल बुखार के लिए सबसे उत्तम बनाते हैं। कैसे इसको बनाएं? आधे से 1 चम्मच लौंग पाउडर को करीब 20 ताज़ा और साफ तुलसी के पत्तों के साथ 1 लीटर पानी में डालकर उबालें। पानी को तब तक उबालें जब तक कि पानी घटकर आधा न रह जाए। इस काढ़े को हर 2 घंटे में सेवन करें। इसके बाद है चावल स्टार्च। वायरल बुखार के इलाज के लिए प्राचीन काल से आम घर उपाय है चावल स्टार्च। हिंदी में इसे कांजी के रूप में भी जाना जाता है। यह पारंपरिक उपाय प्रतिरक्षा प्रणाली को बढ़ा देता है। यह विशेष रूप से वायरल बुखार से पीड़ित बच्चों और बड़े लोगों के लिए एक प्राकृतिक पौष्टिक पेय के रूप में कार्य करता है। कैसे बनाएं? 1 भाग चावल और आधा भाग पानी डालकर चावल के आधा पकने तक पकाएं। इसके बाद पानी को निथार कर अलग कर लें और इसमें स्वादानुसार नमक मिलाकर गरम गरम ही पिएं। इससे वायरल बुखार में बहुत आराम मिलता है। इसके अलावा है सूखी अदरक मिश्रण। अदरक स्वास्थ्य के लिए बेहद लाभकारी है। इसमें एंटी-फ्लेमेबल, एंटीऑक्सीडेंट और वायरल बुखार के लक्षणों को कम करने के लिए एनाल्जेसिक गुण होते हैं। इसलिए वायरल बुखार से पीड़ित लोगों को परेशानी को दूर करने के लिए शहद के साथ सूखी अदरक का उपयोग करना चाहिए। कैसे बनाएं? 1 कप पानी में 2 मध्यम आकार के सूखे टुकड़े अदरक या सौंठ पाउडर को उबालें। दूसरे उबाल में अदरक के साथ थोड़ी हल्दी, काली मिर्च, चीनी आदि को उबालें। इसे दिन में 4 बार थोड़ा थोड़ा पिएं। इससे वायरल बुखार में आराम मिलता है। इसके अलावा मेथी का पानी भी आप पी सकते हैं। रसोई में आसानी से उपलब्ध मेथी के बीज में डाइजेस्टिव, सपोनिंग्स और एल्कलाइन जैसे औषधीय गुण शामिल हैं। मेथी के बीजों का प्रयोग अन्य बहुत सी बीमारियों के इलाज में भी किया जाता है और यह वायरल बुखार के लिए बेहतरीन औषधि है। कैसे बनाएं? आधा कप पानी में 1 बड़ा चम्मच मेथी के बीज भिगोएं। सुबह में वायरल बुखार के इलाज के लिए नियमित अंतराल पर इस पेय को पिएं। कुछ और राहत के लिए मेथी के बीज, नींबू और शहद का एक मिश्रण तैयार कर उसका प्रयोग भी किया जा सकता है। हमेशा एक बात को याद रखें, यह केवल घरेलू उपाय हैं। यदि इसके बावजूद आपका बुखार नहीं उतर रहा है तो जल्द से जल्द अपने डॉक्टर से संपर्क करें। धन्यवाद।